हेलो दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों हमारे पास ये बाइक आई है स्प्लेंडर BS6। तो दोस्तों इसमें दिक्कत ये है, ये गाड़ी जो है सर्विस कराई थी लगभग 2-3 दिन पहले सर्विस हुई है कंपनी में। तो दोस्तों इसमें दिक्कत क्या है, यदि आप लोग हमने इसका जब व्हील खोला है तो देखा कपलिंग रबड़े बिल्कुल ख़राब हो चुकी हैं। दोस्तों ये हमें कैसे पता लगा, इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे। दोस्तों ये हमें ऐसे पता लगा कि हमने जब गाड़ी की ट्राई मारी तो जब हमने गाड़ी में गियर डाला, गियर डालने के बाद में गाड़ी में खट की आवाज़ आती है, खट खट। और फिर दोस्तों एक बात और, ये जब कपलिंग रबड़े जब ख़राब हो जाती है तो हमारी गाड़ी हल्की बबलिंग भी करती है। बबलिंग के साथ साथ और दोस्तों क्या करती है, और आवाज़ करती है चैन। और जो इसी कपलिंग रबड़ की वजह से दोस्तों हमारा चैन सेट का मतलब चैन सेट होता है वो भी ख़राब होने की चांस रहते हैं। और फिर जो स्पॉकेट का वायरिंग होता है वो भी ख़राब होता है। तो दोस्तों मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप अपनी गाड़ी कंपनी में सर्विस कराते हैं और आप चाहते हैं कि दिखने वाले हमारा बढ़िया काम करें, तो दोस्तों आप लोग उनसे बोलें कंपनी वालों कि का ये काम पहिया वगैरह भी खोल के साफ करें। क्योंकि इसकी दोस्तों ऐसा 2 दिन होता है, पहले कई सर्विस बार मेरे मैकेनिक भाई ऐसा कर देते हैं कि सर्विस करी और सर्विस में परसों ही तो कराई थी। पहिया वगैरह कुछ नहीं खोला। तो दोस्तों से रिक्वेस्ट है, अगर आप मैकेनिक हैं तो आप लोग इसके दोनों व्हील खोल के देखें। क्योंकि अगर सर्विस का मतलब क्या होता है दोस्तों, सर्विस का मतलब यही होता है कि सर्विस पे पहिया खुल जाना होता है। जैसे पिछला पहिया तो रेगुलर खुलता ही है, हर गाड़ी का पहिया पिछला खुलता है। मानते हैं अगर अगले पहिए में इतनी दिक्कत नहीं आती है, लेकिन पिछला पहिया तो खोल के साफ़ करना चाहिए। और अगर ब्रेक शूज सही है तो वही साफ़ करके लगा देना चाहिए, नहीं तो वो चेंज कर देना चाहिए। और बाकी कोई दिक्कत दिख रही है तो आप कस्टमर को बताओ, और कस्टमर नहीं डलवाएगा तो वो उसको हो जानेगा। वो कल को ये नहीं कह सकता कस्टमर के भाई आपने बताया नहीं। तो दोस्तों अब हम इसे फिट करते हैं फटाफट। इस पर रेग मारेंगे अच्छी तरीके से, ताकि हमारा जो ब्रेक है वो बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करते हैं। दोस्तों से रिक्वेस्ट है, अगर आप अपनी गाड़ी मैकेनिक की दुकान पर सर्विस कराने जाते हैं या फिर कंपनी में जाते हैं तो दोस्तों इस तरीके से रेग माल को लगवाएं और पूरा जो ड्रम होता है इसका वो अच्छी तरीके से सफ़ा करवा दें। और इसके ब्रेक शू होते हैं, इनका अगर ब्रेक शू आपके सही हैं तो ब्रेक पे जो है रेग माल बहुत ही अच्छी तरीके से लगवाएं, ताकि जो ब्रेक है वो बहुत ही बढ़िया काम करे। तो दोस्तों मैं तो अपने भाइयों से यही कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग सर्विस करते हैं, कस्टमरों की गाड़ियों की अपनी सर्विस करते हैं तो आप लोग बहुत ध्यान से करें। क्योंकि देखो दोस्तों ये एक बदनामी का सामना करना पड़ता है। और दोस्तों मैं मुझसे एक कस्टमर जो मेरा आके बोला कि मैंने कंपनी में अभी 2-3 दिन पहले, लगभग 2-3 दिन पहले सर्विस कराई थी। तो दोस्तों मुझे बहुत बुरा लगा जब कंपनी ही ऐसा काम कर दी। तो हम लोकल मिस्त्री जो हमारी जो दुकानें होती हैं, हमारे इंसान वैसे भी कहता है अरे कंपनी में कराएंगे सर्विस। तो दोस्तों कंपनी का काम ये होता है। आप लोग इस वीडियो को देखें और दोस्तों में शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। क्योंकि अगर जो मेरा कंपनी में जो मेरा भाई ये दिक्कत कर रहा है ब्रेक शू मतलब पहिए में खोल कर नहीं देख रहा है सर्विस में, तो वो आगे को इस चीज़ को देख सके। और वो इस वीडियो को अगर मेरा भाई देखता हो तो उससे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को देखने के बाद ऐसी गलती किसी गाड़ी में नहीं करे। क्योंकि इस गलती से दोस्तों बहुत ही नुकसान होने से बचता है। क्योंकि दोस्तों नुकसान क्या होता है वो भी मैं आप लोगों को बताऊँ। दोस्तों नुकसान जो होता है वो ये होता है, जो हमारा जो ड्रम होता है, और ड्रम अगर हमारा जैसे कपड़े रबड़ बिल्कुल ही ख़राब हो जाती है तो जो ड्रम हमारा होता है जब हम उसमें गियर डालते हैं तो खट खट लगता है। तो सीधे मत करिए, ऐसी टेढ़े में बनाइए, सीधा करके अलाइनमेंट बनाया होता था है, क्या? उनकी जो खाँचे होते हैं टेढ़े में उसमें ही है। कपड़े रबड़ फंसती है, तो दोस्तों वो टूटने का डर रहता है। दोस्तों उससे क्या होगा, उससे ये होगा दोस्तों कि जो हमारा अलाइविल है वो हमें पूरा ही चेंज कराना पड़ेगा। तो दोस्तों कम से कम 4,000 रुपये का अलाइविल है। तो अगर 4,000 रुपये बचाने हैं तो मात्र 100 रुपये में ये काम हो जाता है। कपलिंग रबड़ कोई ज़्यादा महंगी नहीं आती है, अगर आप बाहर से डलवाएंगे तो 100-120 रुपये में मिस्त्री डाल कर दीजिएगा। तो दोस्तों से रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और देखिए दोस्तों एक बात और बता रहा हूँ दोस्तों, ये जो चैन है ये हमें सेटिंग जब करते हैं हम इसकी, तो हमें ये दोनों तरफ से बराबर सेटिंग करना है। मतलब जो इसके खाँचे होते हैं वो दोनों तरफ से बराबर रहना है, दोनों तरफ एक से ही रहना है। पहिया बिल्कुल फ्री चलेगा, जो हमारा पहिया जाम चलता है तो पहिया भी बिल्कुल फ्री चलेगा अगर हम दोनों सेटों से चैन बराबर कर देंगे। और दोनों सेटों से चैन बराबर करने से दोस्तों एक फ़ायदा और होता है। वो फ़ायदा क्या है दोस्तों, वो फ़ायदा ये है कि जो हमारे मतलब चैन सेट है वो जल्दी ख़राब नहीं होगा।
और जब हमारा पहिया सेंटर में रहेगा तो चैन सेट हमारा बहुत सीधा चलेगा, और जब आड़ा देना होता है तो चैन आड़े देनी चलती है। दोस्तों से रिक्वेस्ट है, अगर आप किसी भी गाड़ी की चैन टाइट करते हैं, कोई भी गाड़ी हो, बुलेट हो, KTM हो या स्प्लेंडर हो, कोई भी गाड़ी हो, तो उस गाड़ी की चैन दोनों सेटों से बराबर ही टाइट करें। बराबर टाइट करने से दोस्तों बहुत ही फ़ायदा होगा, क्योंकि जो हमारा चैन सेट है उसकी लाइफ बनी रहेगी। अगर वो 20,000 किलोमीटर चलने का होगा तो वो लगभग 25,000 किलोमीटर चल जाएगा। तो दोस्तों से रिक्वेस्ट है, मेरी वीडियो आप लोगों को कैसी लगी होगी, और अभी दोस्तों आप लोगों को दिखाऊंगा, मैं इसकी ट्राई मार के आऊँगा गाड़ी की, और ट्राई मारने के बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मेरी गाड़ी कैसी चल रही है। और दोस्तों मैं इस वीडियो में मतलब अपने कस्टमर से भी गाड़ी की ट्राई लगवाऊंगा जो कंपनी में सर्विस करा के आए थे। आप लोग उनको देख लीजिए, और वो मेरी बुराई करेंगे या तारीफ़ भी करेंगे, वो आपके सामने आ जाएगा। तो दोस्तों मैंने इसका फाइनली काम कंप्लीट कर दिया। मैं ये रिंच रख देता हूँ। रिंच रखने के बाद में दोस्तों ये देखिए, हमारी गाड़ी में जो पिकअप था वो भी बरकरार एकदम बढ़िया पिकअप हो गया, ये देखिए। और दोस्तों मैं इसकी ट्राई मार के आता हूँ। ट्राई मारने के बाद में दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊँ। देखिए दोस्तों फाइनली इसकी ट्राई में मार का आ गया हूँ। देखिए देखिए दोस्तों गाड़ी हमारी एकदम ओके चल रही है, और अभी मैं कस्टमर को भी आप लोगों को बता इरफान भाई सही चल रही है? बिल्कुल ओके, एकदम एकदम भाग रही है, बिल्कुल ठीक।